तो गाइज़ ये अपने पास इको का B4 ECM आया है। इसमें कस्टमर का कंप्लेन है ECM नया ही है, गाड़ी स्कैन नहीं हो रही और चेक लाइट नहीं आ रही। जब मैंने अपने ये मास्टर केबल पे लगाया तो यहाँ पे मुझे चेक लाइट भी नहीं आ रहा था और जो इसका आउटपुट है वो भी नहीं मिल रहा था। तो अभी क्या करेंगे अपन, काम करेंगे, मल्टीमीटर को ले लेंगे अपन और इसको चेक करेंगे अपन। वायरिंग, इसका वायरिंग है वो चेक करेंगे अपन। तो जो ECM के अंदर है वो वोल्टेजेस बन रहे कि नहीं बन रहे। तो अपना ये PF है, यहाँ पे आप देख सकते हो जीना वाला डायोड। तो यहाँ पे सबसे पहले चेक करेंगे 12 वोल्ट आ रहे नहीं आ रहे। तो यहाँ पे जो मेरे हैं 12 वोल्ट आ रहे हैं। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ज़्यादा जानकारी चाहिए तो हमारे दिए गए नंबर पर संपर्क कीजिए और हमसे ट्रेनिंग लीजिए। हम आपको इसके बारे में डीपली नॉलेज देंगे, जो भी करेंगे प्रैक्टिकल लाइव ही दिखाएंगे आपको। तो देख सकते हो मेरे यहाँ पे 12 आ रहे हैं, आप देख सकते हो जो डीना डायोड से आ रहा है और इस फिल्टर वाले कैपेसिटर में से आ रहा है। कैपेसिटर में एक बार देख लेंगे अपना जो कैपेसिटर है, तो यहाँ कैपेसिटर पे भी बन रहा है और वही वोल्टेजेस अपना इसी IC में जाएंगे तो IC में भी आपको चेक करना रहेंगे क्या वो वोल्टेजेस बन रहे कि नहीं बन रहे। तो मैं यहाँ वो वोल्टेजेस सब जो है वो चेक कर लेता हूँ। तो ये IC के ऊपर जो इग्निशन और ग्राउंड आना चाहिए वो आ रहा है, बट ये IC है तो यहाँ पे कैन कम्युनिकेशन के जो वोल्टेज निकलने चाहिए वो नहीं निकल रही। तो एक काम करेंगे, अपना ये स्कैनर कनेक्ट है तो अभी जो अपना स्कैनर है उससे इसको स्कैन करके मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। ये अपने मारुति में जाएंगे, इसको स्कैन करेंगे एक बार, क्या ये स्कैन हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो ये देख सकते हो मैं मारुति में आ चुका हूँ। ये अपनी इको है, इको में चलेंगे और स्कैन करेंगे। तो ये देख सकते हैं नो कम्युनिकेशन आर लिख के आ रहा है, ये स्कैन नहीं हो रहा। तो अभी क्या करेंगे, अभी स्कैन भी नहीं हो रहा, वोल्टेजेस भी नहीं बन रहे। तो वोल्टेज को जो कमांड करती है वो IC यही है, जो पूरे सिस्टम में पावर भी ऑन करती है, इंजेक्टर पे पल्स भी भेजती है। तो ये IC को अभी रिमूव करेंगे अपन। तो यहाँ से इसके जो भी है कनेक्शन, यहाँ से इग्निशन बंद करके स्विच और इसके जो भी कनेक्शन है वो निकाल के अपन, अपना एक बंदा ट्रेनिंग ले रहा है अपने, उससे देंगे। तो लो भाई आप निकालो इसकी IC। तो इसकी IC भी रिमूव करेंगे अपन। अभी बोर्ड साइड में आ चुका है, आजू बाजू से थोड़ा थोड़ा फ्लक्स लगाएंगे। आपको सभी टाइप से फ्लक्स लगा लेना है, पूरे चारों ओर फ्लक्स लगा लेना है, उसके बाद ही करना है। तो काम करने के लिए अभी हॉट गन भी ले लेंगे और हॉट गन का जो टेम्परेचर है वो 300 रहना चाहिए और एयर है वो 3 और 4 ही रहनी चाहिए, ज़्यादा एयर नहीं रहनी चाहिए अपनी। तो अभी देख सकते ये निकाल रहे हैं। तो नॉर्मली आगे से और पीछे से थोड़ी हिट करेंगे तो जिससे IC जो है वो कंप्लीट रिमूव होगी। आपको IC का प्रोसेस दिखा रहे हैं कैसे रिमूव करना है। बैक साइड से भी थोड़ी थोड़ी हीट देनी है। तो ये जो देख सकते हैं यहाँ पे पीछे होल है छोटे छोटे, वहाँ से हीट देंगे थोड़ी, तो पीछे से जो नीचे का बैकग्राउंड है वो थोड़ा गर्म हो जाएगा, तो उससे जो IC है फटाक से निकलेगी। IC निकलते वक्त ध्यान रखना है अपनों को कि इसके जो लेग्स है वो उठ ना जाए, ट्रैक है उसकी कट ना जाए। ये इस बोर्डों के अंदर ज़्यादा होता है, लेग्स निकलने के लिए ज़्यादा प्रॉब्लम आता है। अपनों को दोनों तरफ से ऐसे पकड़ लेनी है और चारों ओर हीट देनी है थोड़ी थोड़ी, बराबर एक साथ से ट्रेनिंग अपने लेनी है, एयर थोड़ी थोड़ी। अगर ऐसा ही ECM रिपेयरिंग करना चाहते हो तो हमारे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। अगर गुड प्राइस में आपको ECM रिपेयरिंग करवाना है इको का, काफ़ी आपके पास ये ECM पड़े तो आप हमको बेच सकते हैं। और अगर आप ECM हमें देंगे तो आपको हम सामने एक दूसरा ECM दे देंगे, एक्सचेंज भी कर लेंगे आपके साथ, क्योंकि हमारा काम ही ये डेली यही करते हैं। और जो भाई ये नहीं कर सकते, जो गैरेज वाले हैं, इलेक्ट्रिशियन हैं, तो वो हमें बेच के कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम है तो आप हमारे पास लाइव प्रैक्टिकल आके देख सकते हो हम कैसे काम करते हैं। आप देख सकते हो धीमे धीमे अपनों को हीट देने चारों ओर से कर दूंगा आगे, जो IC निकल सके। तो ये देख सकते हैं IC कितनी मोहब्बत से निकाली है, चारों ओर से हीट देते हुए। अब देख सकते हो नॉर्मली सभी जगह से हीट देनी है तो जो इसके लेग्स है वो बैठ जाएंगे। तो अब देख सकते हो ये अपनी IC निकल चुकी है, साइड में आ चुकी है और जो ट्रैक है वो एक भी नहीं निकली। तो मैं आपको मेरा एक बिलोड़ी कांच है उससे एक बार मैं आपको दिखा देना चाहूँगा। तो
तो आपकी ये देख सकते हो, ये जो भी हैं सभी कंप्लीट पीस टू पीस निकली है। तो मैं भी एक बार जूमिंग करके आपको दिखा देना चाहूँगा। आप देख सकते हो ये जितने भी ट्रैक है सब सही से निकली हैं। आपको ऐसा एक परचेस करके ही रखना है। ये कैमरे में नहीं आ रहा थोड़ा, अब ये देख सकते हो। तो अभी क्या करेंगे, दूसरी आईसी है उसको बिठाएंगे अंदर और देखेंगे आगे। तो दूसरा ईसीएम ले लेते हैं, उसमें से हम उतारेंगे जो हमारे पास ओके ईसीएम है। तो ये हमारे पास एक ओके बोर्ड पड़ा है, उसमें से हम निकालेंगे। ये आईसी को साइड में कर देंगे अपन, ये इस बोर्ड के ऊपर रख देंगे तो पता चलेगा वो उस बोर्ड की ख़राब आईसी है। तो अभी क्या करेंगे, इस पर भी फ्लक्स लगा लेंगे अपन। चारों ओर से फ्लक्स लगा लेना है। तो उठाने का तो अभी देख लिया होगा, तभी मैं इसको लगाने वाला आपको मैं वीडियो दिखा दूंगा एक बार। सोल्डर आयरिंग से अपने को सभी लेग्स उसको एक टाइप के कर देने हैं, कोई ऊंचा नीचा ना हो, सभी को कर लेने हैं। देख सकते हैं सभी को हो रहा है। सभी चारों होने के बाद ही फिर अपन आईसी बिठाएंगे। तो सभी कंप्लीट हो चुके हैं। तो आईसी है वो अपने ले लिया है। तो सोल्डर को रख दिया अंदर, इसकी स्विच बंद कर देंगे यहाँ से। और ये जो आईसी है इसको लगाएंगे अंदर। देख लेंगे आईसी कहाँ से है, कहाँ से निकालिए, इसका फोटो जरूर लेना है आपको एक बार। चारों ओर से आईसी बैठ चुकी है। तो कुछ बंदे हैं तो जो सोल्डरिंग आयरन से बिठाते हैं, बट हम ऐसे ही रख के ऊपर हीट देके इसको आईसी को बिठा देते हैं, क्योंकि प्रैक्टिकल इतना काम करना है ना तो अपने को सोल्डर आयरन की जरूरत नहीं पड़ती ज़्यादा। तो देख सकते हैं अभी ये भाई वो बिठा रहे, अभी सभी हो चुका है कंप्लीट। ये फास्ट वीडियो फॉरवर्ड हो जाएगा क्योंकि बिठाना थोड़ा मुश्किल काम है, सभी तरह से बिठा के हीट करके ही निकालना होता है। तो चारों ओर से अपने को हीट करके ले लेना है, एकदम बराबर हीट करना है, जिससे वो आईसी है वो सही से बैठ जाएगी। आपको थोड़ा जूमिंग करके दिखा देता हूँ। रात का समय से थोड़ा वीडियो हो रहा है, तो अभी 99% तक ये बैठ चुकी है। तब इसका एक बार चेक कर लेंगे अपन। चारों ओर से नॉर्मल हीट दे देनी है। तो हमने ये कनेक्शन लगा रहे इसके अंदर, हमने कनेक्शन मिल चुके हैं अपनों को। तो अभी सब कुछ रेडी हो चुका है। तो इसके जो कनेक्शन है वो लगाएंगे अपन। तो मैंने भी थोड़े कनेक्शन लगा दिए, 2-3 और बाकी है। देख देख के लगाने अपनों को कनेक्शन, कि आपस में मिल ना जाए या कोई गलत पिन पे लग जाएगा तो अपना इसमें जहाँ रेफरेंस जाना चाहिए वहाँ पे अगर ग्राउंड या मेन चला गया तो वो ख़राब हो सकता है अपना ईसीएम। तो जितने भी मेरे को पता था उतना मैंने वायर लगा दिया है। अभी देख सकते हो मैंने जितने भी वायर थे सब कुछ लगा दिए। तो यहाँ से मेरा जो एडेप्टर मैं उसको चेंज कर दूँगा। जो ईसीएम में चेकलाइट नहीं आ रही थी तो अभी इसमें चेकलाइट आना स्टार्ट हो चुकी है। ये देख सकते हो कनेक्शन मेरे लगे हुए हैं, स्कैनर भी लगा हुआ है। तो अभी बार मैं आपको स्कैन करके दिखा देता हूँ। अपनों को पता ही रहता है कि आईसी में ही ज़्यादातर फॉल्ट रहता है, या कुछ छोटा मोटा भी होता है, अंदर नहीं होता यूँ नहीं। बट आप जितना काम करते जाओगे इसके अंदर उतना आपको नॉलेज बढ़ता जाएगा। आप वैसे ही बोर्ड देख के ही बता सकते हो इसमें क्या प्रॉब्लम रहेगा। अगर ये कस्टमर आपको बोलेगा फ़ोन पे तो देख सकते हो ये मेरा स्कैन होना भी स्टार्ट हो चुका है बीसीएम। ये देख सकते हो सभी क्रैम शाफ्ट की, नॉक सेंसर और O2 सेंसर, इंजन कूलेंट टेम्परेचर, ये सब की ये भी फॉल्ट है। उसके अंदर ये O2 सेंसर क्या रहती है, अगर भी उसमें के अंदर तो देख सकते हो मैं इसको क्लियर करूंगा। फिर क्लियर सक्सेसफुल। तो देखते हैं यहाँ नोट आ रहा है और यहाँ से लाइट देखूंगा, यहाँ लाइट में शो कर रहा है, मतलब लाइट में जा रहा है स्कैनर 120 में जा रहा है। अगर कार रहेगी तो आप यहीं से ऑपरेटिंग कर सकते हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो देखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ऐसे लाइव प्रैक्टिकल वीडियो हम आपके लिए लाएंगे इस चैनल के ऊपर। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो भाइयों को काम सीखना है वो कांटेक्ट कर सकते हैं। ईसीएम चाहिए तो भी मिल सकता है, अपने पास सब कुछ है। आप खाली एक बार कांटेक्ट कीजिए हमसे, हम आपको सब चीज़ को करवाएंगे आपको। ठीक है, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।